هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر أمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقال الله تعالى في القرآن المجيد وفي الفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يحب أن يقرأ القرآن كما أنزل. मेरी प्यारी बहनों अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत का मैं इंतहा शुक्रगुजार होती हूँ कि उसने हमें घर बैठे पढ़ने पढ़ाने की तौफीक अता फरमाई और वादों को दरूद सलाम नाज़िल अल्लाह के भेजे गए तमाम अंबिया इकराम पर بالخصوص اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میں پڑھتی ہوں درود آپ بھی پڑھیے درود اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اے رب العزت ارشاد فرماتے ہیں قرآن کو ترتیل کے ساتھ نازل کیا یعنی اس کو بہت ہی بہترین انداز میں پڑھا جائے جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا اسی انداز میں قرآن کو پڑھا جائے ترتیل یعنی ٹہر ٹہر کر اس کے مخارج اور تجوید کے ساتھ پڑھا جائے یہ اللہ رب العزت نے ہم سے کہا قرآن سورہ مزمل آیت نمبر 4 میں لیکن ہم اس کے برخلاف اپنی تلاوت کر رہے ہیں قرآن کی جو تلاوت ہم کر رہے ہیں ترتیل کے ساتھ اور تجوید کے ساتھ نہیں بلکہ ہم اپنی منمانی کر رہے ہیں اسی طرح قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھنے کی فضیلت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ یحب ان یقرا القرآن کما انزل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو یہی پسند ہے کہ قرآن کریم جس طرح اترا ہے اسی طرح پڑھا جائے کس طرح اترا ہے ترتیل کے ساتھ تجوید کے ساتھ ہم اس میں بڑی ہی غلطیاں کرتے ہیں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو قرآن کو صحیح انداز میں پڑھنے والا بنائے اور ہم پر اپنی خاص رحمت نازل فرمائے دیکھیے آج ہم جو پڑھنے جا رہے ہیں وہ ہے ادغام یعنی ادغام کا معنی ہوتا ہے ایک چیز کو دوسری چیز میں ملانا ادغام کا معنی ہوتا ہے ملانا یعنی مرج کرنا جیسے ہم انگلش میں کہیں گے مرج یرملون آج کا جو فائدہ ہے ہمارا آج جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ ہے یرملون یہ ہے تنوین اور نون ساکن کا چوتھا فائدہ
हम पढ़ चुके हैं तन्वीन और नुनू साकिन के मुकम्मल तीन फवाइद, जैसे पहला फायदा हो गया हमारा इजहार, जिसमें हम पढ़े थे हुरूफ हलकी, तन्वीन और नुनू साकिन के बाद हुरूफ हलकी आए तो नून की आवाज को जाहिर करके पढ़ेंगे। इसके बाद हम पढ़े थे इसफा, यानी तन्वीन और नुनू साकिन के बाद हुरूफ इफा अगर आए, तो नून की आवाज को नाक में छुपा कर पढ़े। इसके बाद हम पढ़े थे इखलास, यानी तन्वीन और नुनू साकिन के बाद सिर्फ एक हर्फ यानी बा आए तो नून को मीम से बदल कर पढ़े, गुन्ना और इफा के साथ, इसको कहेंगे इखलास। अब रहा हमारा चौथा और आखिरी फायदा यरमलून, ये है देखिए यरमलून, हुरूफ यरमलून जिसको हम हुरूफ इदगाम भी कह सकते हैं, हुरूफ यरमलून भी कह सकते हैं। तो ये छह है हुरूफ इदगाम, या रा मीम लाम वाव और नून, या रा मीम लाम वाव नून। लेकिन जैसा हम पढ़े कि इजहार में छह हुरूफ आए तो उन छह हुरूफों को भी हम क्या करे थे, तन्वीन और नुनू साकिन के बाद अगर वो छह हुरूफ आ गए तो हम क्या करे थे, इजहार कर दिए छह हुरूफों में। और जैसे इख्फा में 15 हुरूफ आए थे तो हम क्या करें, जहां भी तन्वीन और नुनू साकिन के बाद हमें वो 15 हुरूफ में से एक भी हर्फ दिखा तो हम वहां पर इख्फा कर लिए थे, यानी नून की आवाज को नाक में छुपा लिए थे। और इखलाब में क्या हुआ था, सिर्फ एक हर्फ बा आया था तन्वीन और नुनू साकिन के बाद, तो वहां पर हमने तन्वीन और नुनू साकिन को मीम से बदल कर नून की आवाज को मीम से बदल कर हुन्ना के साथ पढ़े। लेकिन यहाँ पर देखिए तन्वीन और नुनू साकिन के बाद इसमें दो है, एक इदगाम कामिल और इदगाम नाखिस, जिसे हम इदगाम ताम और इदगाम नाखिस भी कहें। ठीक है, तन्वीन और नुनू साकिन के बाद अगर हुरूफ यरमलून, यानी ये छह हुरूफ जो हुरूफ यरमलून है, या रा मीम लाम वाव नून में से अगर लाम और रा आ गया, ये दो हुरूफ लाम और रा आ गए तन्वीन और नुनू साकिन के बाद, तो वहां पर हम इदगाम नहीं, इदगाम करेंगे लेकिन वहां पर गुन्ना नहीं करेंगे। ये इदगाम बिला गुन्ना होगा, इदगाम ताम होगा, इदगाम कामिल होगा। ठीक है, इदगाम कामिल होगा। लेकिन जहां पर तन्वीन और नुने साकिन के बाद अगर हुरूफ यरमलून में से या मीम वाव और नून, ये चार हर्फ, ये चार हुरूफ में से कोई एक हर्फ भी आ जाए तन्वीन और नुने साकिन के बाद, तो वहां पर हम गुन्ना करेंगे, गुन्ने के साथ पढ़ेंगे, लाम और रा में बगैर गुन्ने के पढ़ेंगे, और या वमीम नून यौमिन में गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। इसको इदगाम माल गुन्ना भी कहा जाएगा और इदगाम नाखिस भी कहा जाएगा। इदगाम का माना है मिलाना, हाँ इदगाम का माना मिलाना, मर्ज करना एक चीज को दूसरी चीज में, मुदगम करना, जैसे अब हम बताएंगे। ये देख लीजिए आप इदगाम की किस्में, पहले इदगाम के अकसाम क्या क्या है। इदगाम बिला गुन्ना में लाम और रा आएगा,
और इदगाम में माल गुन्ना जिसे हम इदगाम में नाखिस भी कहेंगे उसमें आएंगे या मीम वाउ। तो यहाँ देखिए छोटी सी मिसाल हमें समझाया जा रहा है, लाम और रा तनवीन नून साकिन आ गया यहाँ पर, मीम नून जबर मन नून साकिन है, नून साकिन के बाद क्या है ये वाला लाम है, लाम किस में से है इदगाम में बिला गुन्ना, यानी इदगाम के टू टाइप्स कर देगी कर दिए गए, एक इदगाम में बिला गुन्ना होगा और इदगाम में माल गुन्ना होगा। तो इदगाम में बिला गुन्ना में से लाम और रा है और इदगाम में माल गुन्ना में से या मीम वाउ नून। तो जब भी हम देखेंगे उरूफे इदगाम में से अगर लाम और रा आए तो सिर्फ उसे मिलाकर पढ़ेंगे, वहां पर कोई गुन्ना कोई इख्फा नहीं होगा। देखिए यहाँ नूने साकिन के बाद लाम, नूने साकिन के बाद लाम है तो यहाँ हम क्या करेंगे बगैर गुन्ने के पढ़ेंगे, यहाँ पर मुदगम करेंगे किसको, मीम से डायरेक्ट लाम को मुदगम करेंगे, मिलाएंगे मर्ज करेंगे, यहाँ नून नहीं पढ़ा जाएगा, मल्लम इस तरह पढ़ेंगे, नून छोड़ दिया जाएगा, मल्लम मीम को नून से डायरेक्ट मिला लेंगे, यहाँ गुन्ना नहीं होगा किसी किस्म का, मल्लम नहीं पढ़ेंगे, डायरेक्ट लाम से मिला लिया जाएगा। और इदगाम में नाखिस यानी इदगाम में माल गुन्ना में देखिए नून साकिन के बाद अगर या भी आ जाए या मीम आ जाए या वाउ आ जाए या नून आ जाए, नून साकिन या तनवीन के बाद दो जबर दो जेर दो पेश या फिर नून साकिन के बाद अगर ये चार हरफों में से कोई एक हर्फ आ जाए, जैसे यहाँ पर नून है तो यहाँ गुन्ने के साथ मिलाकर पढ़ेंगे, गुन्ने के साथ मिलाकर पढ़ेंगे, जैसे नून साकिन के बाद क्या है यहाँ पर नून है तो ये नून पहला नून छोड़ दिया जाएगा, दूसरे नून से हम मिलाकर उसे मुदगम करेंगे और गुन्ना करेंगे, नून की आवाज तो आएगी लेकिन गुन्ना होगा। मैम फिर से एक बार पढ़िए ना आपको इदगाम में अन्फ़सिन इस तरह पढ़े। जैसे यहाँ देखिए एक जरूरी बात हम आपको बताएंगे कि तनवीन और नून साकिन के बाद वाउ या मीम और नून आए यानी इदगाम में नाखिस हम करें या वाउ मीम नून आए तो उसको नून के बाद वाले हर्फ से मुदगम कर दिया जाएगा यानी मिला दिया जाएगा, जिसके नतीजे में या वाव मीम और नून ये चार हर्फ मुशद्दद हो जाएंगे यानी तजदीद वाले हो जाएंगे, जिसके नतीजे में या वाव मीम नून मुशद्दद हो जाएंगे और उसमें नून यानी जो पहले वाला नून है उसकी आवाज खत्म हो जाएगी और वो आवाज गुन्ने में तब्दील हो जाएगी और उसे एक अलीफ, क्योंकि गुन्ना की मकदार एक अलीफ के बराबर है, इस लिहाज से हम उस नून को यानी जो दूसरे नून की आवाज हमको आ रही है जिसका गुन्ना हम कर रहे हैं तो वो गुन्ने को हम लंबा करेंगे एक अलीफ के बराबर, ठीक है। जैसे देखिए हम मिसाल देंगे, यहाँ देखिए बहुत से मुसहफ ऐसे हैं जहां पर हम बहुत कंफ्यूजन का शिकार हो जाते हैं, जैसे देखिए अरबी मुसहफ जो कि मदीने में यानी अरब में मिलता है
उस मुसहफ में आपको तनवीन के बाद वाउ देगा लेकिन वहां पर तजदीद नहीं देगा, लेकिन आपको वहां पर गुन्ना करना है। जैसे ये वाली आगे पहली वाली मिसाल देखिए, आप ये वाली मिसाल में देखिए, यहाँ पर तनवीन के बाद तजदीद नहीं दी गई, लेकिन ये देखिए इंडियन मुसहफ में, यानी हम जो मुसहफ पढ़ते हैं, यानी हम जो कुरान पढ़ते हैं, उसमें तजदीद यानी तनवीन के बाद तजदीद दिया गया जिससे हम मिला सकते हैं, लेकिन यहाँ पर नहीं दिया गया। तो हमको समझ के पढ़ना है कि हुरूफ़े इदगाम तनवीन और नून साकिन के बाद हुरूफ़े इदगाम में से अगर या व मीम नून आ रहे हैं तो वहां पर हम तजदीद भी लगाएंगे और गुन्ना भी करेंगे। मुसहफ हमारा कौन सा भी हो, लेकिन हमें ये याद रखना है कि तनवीन और नूने साकिन के बाद अगर या व मीम नून हुरूफ़े इदगाम में से आ रहे हैं तो वहां पर हम उसको मुशद्दद भी करेंगे और वहां पर गुन्ना भी करेंगे। जैसे देखिए वरअदुन वबर्क, अभी आगे वाला देखिए वरअदुन वबर्क, ऐसा नहीं पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ इजहार नहीं करना है आपको। वरअदुन वबर्क इस तरह पढ़ें, समझ गए? किसी का कोई डाउट? तजदीद भी होगा, और अगर किसी मुसहफ में तजदीद नहीं आया, किसी मुसहफ में तजदीद नहीं आया तो आप खुद से लगाएं, क्योंकि देखेंगे आपके तनवीन और मसाकिन के बाद हुरूफ़े इदगाम में से अगर या मीम वाउ नून आ रहा है तो आप खुद ही से तनवीन लगाएंगे, तजदीद लगाएंगे, सॉरी तजदीद लगाएंगे और उसमें गुन्ना करेंगे। जी किसी ने कुछ पूछा? ये फिर से पढ़िए ना मैम। जी वरअदुन वबर्क, गुन्ना करेंगे नाक, ठीक है? ओके मैम। और है हुरूफ इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे आगे। देखिए अभी यहाँ देखिए नून साकिन के बाद या है, लेकिन यहाँ पर भी देखिए तजदीद नहीं दी गई। आपको ये अरबी मुसहफ में मिलेगा, यानी अरब के मुसहफ में देखिए पढ़ेंगे, यहाँ पर नून साकिन के बाद या है, या हुरूफ़े इदगाम में से है तो यहाँ पर गुन्ना करना लाजिम है, लेकिन आप अपने तरीके से पढ़ेंगे तो यहाँ पर गुन्ना नहीं होगा क्योंकि आपके मुसहफ में तजदीद होता है, लेकिन आप अगर दूसरे मुसहफ में पढ़ेंगे तो तजदीद नहीं होता, तो आप क्या समझेंगे कि यहाँ गुन्ना नहीं करना है। लेकिन नहीं, आपको सिर्फ ये देखना है कि तनवीन और नून साकिन के बाद अगर या मीम वाउ नून हुरूफ़े इदगाम में से आ रहे हैं तो वहां आप गुन्ना करेंगे और तजदीद से पढ़ेंगे। आगे देखिए नीचे देखिए वालियिन कसीरन वयहदी मिम्मन मना बलाकुम। देखिए यहाँ पर मिर रब्बिकुम में नून साकिन के बाद रा है, ये क्या है? इदगाम बिला गुन्ना, तनवीन नून साकिन के बाद रा इदगाम बिला गुन्ना है। यार हुरूफ़े यरमलून में से लाम और रा की सूरत में, यानी तनवीन नून साकिन के बाद लाम और रा आए, यानी लाम या तो लाम या फिर रा, दोनों में से कोई भी एक हर्फ आए तो वहां पर हम क्या करेंगे, नून साकिन को जाहिर करके पढ़ेंगे, यहाँ पर कोई गुन्ना नहीं होगा, बल्कि तजदीद आने की वजह से हम उस नून को छोड़ ही देंगे, बल्कि रॉ को डायरेक्ट मिला लेंगे। मिर रब्बिकुम इस तरह। आगे देखिए
نَفْسٍ عَامِلَةٌ نَاصِبَةٌ. ये देखिए इदगाम नून, इदगाम नून नीचे वाली दो भी इदगाम नून के है. मिसालें जैसे देखिए नून साकिन के बाद नून है तो नून को नून में मिला के मुदगम करके यहाँ पर तजदीद दिया गया ना, तो इसको मुदगम करके यहाँ हम गुन्ना कर रहे हैं. देखिए एक बात मैं आपको यहाँ समझाऊं, जैसे हम तजदीद का जो सबक हम पढ़े थे उसमें हम क्या पढ़े थे कि नून और मीम पर तजदीद हो तो गुन्ना होगा. क्या पढ़े थे हम? नून और मीम पर तजदीद हो तो गुन्ना होगा. ये आपने कभी गौर किया क्यों गुन्ना होगा? देखिए गुन्ने का मतलब क्या है, तजदीद का मतलब क्या है? एक हर्फ जज़्म वाला और एक हर्फ मुतहर्रिक. एक हर्फ साकिन होगा एक हर्फ मुतहर्रिक. तो आप बोलिए अब यहाँ पर कौन सा फायदा हो रहा है? नून साकिन के बाद नून है तो कौन सा फायदा हो रहा है बताइए. इदगाम नाक़िस, क्योंकि तनवीन और नून साकिन के बाद नून आए तो नून को नून में मिलाकर गुन्ना करेंगे. तो वही है, इसीलिए आपको पहले सिर्फ इतना बताया गया है कि नून और मीम पर तजदीद आए तो गुन्ना कर लें बस. इसीलिए यहाँ पर नून साकिन के बाद नून आया तो यहाँ असल में जो तजदीद आती है नून पर वहां पर फायदा यही होगा, इदगाम, इदगाम नून होगा, यानी इदगाम नाक़िस में से इदगाम नून. ठीक है. और एक चीज देखिए, मीम पर तजदीद हो तो एक मीम साकिन होगा और एक मीम मुतहर्रिक, तो यहाँ पर कौन सा फायदा हो रहा है? मीम साकिन के बाद मीम इदगाम शफवी. जी इदगाम शफवी, हाँ इदगाम शफवी हो रहा है. तो मीम साकिन के बाद मीम आए तो हम मीम को मीम से मिलाकर गुन्ने के साथ पढ़ेंगे, इदगाम शफवी है. तो आपको पहले से ऐसा बता दिया गया था कि मीम पे और नून पे तजदीद तो गुन्ना करेंगे, लेकिन अब आपको समझ में आ रहा है कवायद पढ़ने के बाद कि यहाँ पर इदगाम शफवी हो रहा है और यहाँ पर इदगाम नून, यानी हुरूफ यरमलून में से तन्वीन और साकिन के बाद नून आए तो नून को नून से मिलाकर गुन्ने के साथ पढ़ेंगे. असल फवायद ये. ठीक है, यहाँ तक तो आप समझ गए शायद. यस मैम. किसी की कोई डाउट है? सुरैद आफरीन? नहीं मैम. हाँ सिस खाशिया सदर? जी मैम डाउट नहीं है. मीनास फातिमा? नो डाउट मैम. सुमैया तरन्नुम आपको कुछ डाउट? नहीं बाकी क्लियर है. देखिए यहाँ पर इदगाम या की मिसाल है जो पहली वाली, आप लोग गौर कीजिए यहाँ पर. देखिए फिर से नून साकिन के बाद क्या है? या है, लेकिन यहाँ तजदीद नहीं दिया गया. ये अरबी मुसहफ का है. फमन यस्तमीउल आन, आगे वाली देखिए. नीचे देखिए इदगाम नून है, नून साकिन के बाद नून है तो नून को नून में मुदगम करेंगे. इन नफ़अत ज़िक्र
ये आगे भी इदगाम नून ही है. लन नदखुलहा अबदन, आगे देखिए इदगाम मीम है. तो यहाँ पर नून साकिन के बाद हुरूफ यरवलून में से मीम आएगा. आगे भी इदगाम मीम है. आगे देखिए इदगाम वाउ. तो इसीलिए कहते हैं कि इख्फा में भी, जैसे हम बहुत से लोग ये गलती करते हैं इख्फा को यरमलून बना देते हैं. कैसे? जैसे नून साकिन के बाद अगर ता आया, जैसे हमको पढ़ना है अंता, हम क्या पढ़ते हैं अंता, यहाँ वाउ की आवाज आ रही, यहाँ वाउ की आवाज ला रहे. तो ये गलत तरीका है पढ़ने का इख्फा का, क्योंकि वहां अगर हम वो की आवाज लाएं तो वो यरमलून बन जाएगा ना. इसलिए हम वहां क्या पढ़ेंगे औ. ये गलत. इख्फा में वाउ और या और नून इन. यस मैम, समझ में आ गया जी. आप बताइए कि यरमलून हुरूफ इदगाम कितने हैं? हुरूफ इदगाम छह हैं. कितने हैं, क्या क्या हैं? नून, वाउ, लाम, मीम, रा, या. जी, इसमें से किसको गुन्ने के साथ पढ़ेंगे और किसको बगैर गुन्ने के पढ़ेंगे, यानी तर्मीन और मसाकिन के बाद कौन से हर्फ आने पर गुन्ना करेंगे और कौन से हर्फ आने पर गुन्ना ना करेंगे? रॉ और लाम आए तो बिला गुन्ना करेंगे, और नून, वो, मीम या आए तो गुन्ना के साथ पढ़ेंगे. जी. खाशिया, आप बताइए कि उरूफ इदगाम की कितनी किस्में हैं? उरूफ इदगाम की दो किस्में हैं. जी मैम. जी, दो किस्में हैं, इदगाम बिला गुन्ना और इदगाम माल गुन्ना. सिस सुमैया, आप बताइए उरूफ मतलब इदगाम नाखिस किसे कहेंगे? दूसरे कलमे में यूमिन आए तो इदगाम नाखिस कहते हैं, जिसको गुन्ने के साथ पढ़ा जाता है. या वो मीम नून, इसको इदगाम नाखिस कहते हैं. जी, बारकल्ला. मैम, हमको ये समझ में नहीं आया, आप फिर से समझा सकते क्या? क्या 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 समझ में नहीं आपको? इदगाम नाखिस वही है बेटा, इदगाम माल गुन्ना जो आप बोले वही इदगाम नाफिस है, सिर्फ नाम बदला बस. ओके, जज़ाकल्लाह. सुरेद आफरीन, आप बताइए कि तन्वीन और नून साकिन के बाद अगर या वाउ मीम नून आए हैं लेकिन उसके बाद तजदीद नहीं आया तो हम कैसे पढ़ेंगे? हम लोग को तजदीद लगाकर गुन्ने के साथ पढ़ना चाहिए. जी, जैसे एक मिसाल दीजिए आप. मिसाल, आयु आयु ता. जी, ठीक है, बारकुल्ला. जिस्मीना फातिमा. जी मैम. आपके पास कुरान खदा है भी या कुरान कुछ है? नहीं मैम, नहीं. अच्छा, इदगाम रा की एक मिसाल दीजिए. इदगाम रा,
इंतजाम नहीं रहा। जल्दी से दीजिए, एक मिसाल दीजिए। पढ़िए इसमें से कोई एक मिसाल, आप देख के पढ़िए। सुस्मीना फातिमा मुहम्मद रसूलुल्लाह जी, देखिए मुहम्मद गुन्ना हो रहा ना मीम पर, ये थे आप गुन्ना। नहीं मैम नहीं। ओके फिर पढ़िए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। देखिए लफ्ज़े अल्लाह के अलावा कोई लाम मोटा नहीं पढ़ा जाएगा। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, लुल पहला वाला लाम बारीक, दूसरा वाला लाम मोटा। यहाँ पर देखिए और यहाँ पर सीन पढ़ेंगे, शायद मुझे आपके स्वाद की आवाज आ रही, सु नहीं पढ़ेंगे सू पढ़ेंगे सीन से। रसूलुल्लाही पहला वाला लाम बारिक, लुल लोही दूसरा वाला लाम पुर, और मीम को मीम पेश क्या होगा बोलिए? मीम पेश मुंह, मुंह पढ़ेंगे आप, मो नहीं पढ़ेंगे, शायद मुझे मो सुनाई दिया, मो पढ़ेंगे। मुहम्मद रसूलुल्लाह, पढ़िए एक मर्तबा मुहम्मद रसूलुल्लाह। और यहाँ जहां पर भी इदगाम रा या इदगाम लाम हो रहा है, यानी तन्वीन और नून साकिन के बाद लाम और रा जहां भी आ रहा है, वहां हम आवाज नहीं रोकेंगे, थोड़ी देर रुकेंगे नहीं, बल्कि जल्दी पढ़ेंगे। जैसे मिर ऐसा खींचेंगे नहीं है, ये गलत और मजहूल तरीका हो जाएगा पढ़ने का, बल्कि यहाँ पर जल्दी से पढ़ेंगे। मिर रब मेर रब्बे का मेर खींचेंगे नहीं। आगे एक बार तब हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, आप लोग गौर से सुनिए और आप भी ऐसे ही पढ़ने की कोशिश कीजिए, बल्कि इससे भी अच्छा इंशाल्लाह। मुहम्मद रसूलुल्लाह من ربك غفورا رحيما عيشة راضية إدغام اللام من لدنه من لا اس طرح کھینچیں گے نہیں بلکہ جلدی ادا کریں من لدنه كل له يَقُلْ لَهُ رِزْقًا لَكُمْ أُفٍّ لَكُمْ مِنْ لَبَنٍ یہ ہو گیا ادغام را اور ادغام لام، یہاں پر بالکل غنہ نہیں کریں گے اور کھینچیں گے۔ اور اس کے علاوہ دیکھیے ادغام لام سوری ادغام یا واو میم نون۔ अब देखिए इदगामे या
تنوین کے بعد یا حروف ادغام میں سے. خیرن یراہ لقوم یوقنون من یوم من یقول وجوه یومئذ ان یشاء. اب دیکھیے ادغام واو. إلها واحدا رحيم ودود إن وهبت من ورائهم جنات وعيون موعدا. آگے دیکھیے ادغام میم. رسول من الله صراطا مستقيما رحيق مختوم من مثله من نبي نورا نهدي عاملة ناصبة لمن نريد فمن نكث يومئذ نابرة. سب کو سب سمجھ میں آ گیا نا؟ الحمد للہ میم. اب الغام ناقص میں جو حروف ہے یا میم واو نون پر اگر نون ساکن تنوین کے بعد صرف اگر تشدید نہیں ہو تو ہم لگائیں گے نا میم؟ جی ہاں. ویسے لام اور را کو بھی اگر نہیں ہے تو لگاتے کیا میم؟ اس میں تو ہوتا ہے, عربی مصحف میں بھی ہوتا ہے. اچھا میم, جزاک اللہ. تو آپ لوگ جیسے ہم لوگ جانتے ہیں کہ اس ہفتے دو کلاسز بھی نہیں ہوئے, تو ایک کام کریں, آپ لوگ ہوم ورک اور اسائنمنٹ دو ایک ساتھ کر لیں. جیسے ہم نے اخلاب میں کیا تھا, کیسے کہ آپ لوگ خود ایک ایک کا الگ الگ دس دس ڈھونڈیں گے انشاءاللہ. جیسے ادغام لام ہے, چھ ہے نا, یا را میم لام واو نون مع الغنہ اور بلا غنہ, سب کے ایک ایک حرف کے دس دس حروف ڈھونڈیں گے اور وہ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں آپ لوگ پڑھ کے سنائیں گے. اچھی سی پریکٹس کر کے, ٹھیک ہے؟ آڈیوز بھی بھیجنا بندی؟ نہیں نہیں, آڈیو کی ضرورت نہیں, کیونکہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ کلاس لیں گے تو اس میں سن لیں گے. جی بھائی, ٹھیک ہے. ابھی تو سب کو سمجھ آ گیا نا؟ جی الحمد للہ. الحمد للہ. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو قرآن کی تعلیم خود ٹھیک سے پڑھ کر اور دوسروں کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے ذہنوں اور دماغوں اور زبانوں کو کھول دے کہ ہم قرآن کو بہت اچھے طریقے سے پڑھیں اور اس پر عمل بھی کریں. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.